अरे बाप रे बाप, कौन रो रहा है इतनी जोर जोर से। चलो चलो बच्चों, देख के आते हैं कौन रो रहा है। अरे बाप रे बाप। अरे ये तो सारे के सारे जंगली जीव जानवर है। अरे तुम क्यों रो रहे हो? अरे तुम लोग क्यों रो रहे हो? बार बार इतना जोर जोर से क्यों रो रहे हो? हमें खाना चाहिए, हमें खाना चाहिए। हाँ, क्या चाहिए? खाना चाहिए? अच्छा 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 अच्छा, रुको रुको, क्या चाहिए खाने में? हमें जंगल के अंदर के खाना चाहिए, हमें जंगली फल चाहिए। क्या जंगली फल चाहिए? अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है, चलो हम लेके आते हैं जंगली फल। और तुम लोगों को भी क्या क्या चाहिए? जल्दी जल्दी बोलो बोलो बोलो, जल्दी बोलो। अरे तुम लोगों को क्या चाहिए? अरे डायनासोर तुम बोलो, तुमको क्या चाहिए? हमें भी जंगली फल चाहिए। क्या जंगली फल चाहिए? ठीक है ठीक है ठीक है, जंगली फल लेके आते हैं। चलो चलो, हम ट्रैक्टर स्टार्ट करके जंगली फल लेके आते हैं। बच्चों, हम लोग बहुत ही जल्दी जंगल की तरफ जाएंगे और इसी ट्रैक्टर से, इसी डाले से, इसी ट्रैक्टर के डाले के ऊपर से जंगली फल उठा के लेके आएंगे और इस जीव जंतु को देंगे। तो ट्रैक्टर के भाई साहब, चलो ट्रैक्टर स्टार्ट करो और चलो जंगल की तरफ। अरे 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 बच्चों, हम तो जंगल की तरफ जा ही रहे थे, तो ये क्या, हमें तो रास्ते में बहुत सारा जंगली फल मिल गया। ये देखो बहुत सारा जंगली फल, ये देखो केला है, बैंगन है, बहुत बहुत कुछ है। देखो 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 देखो। तो चलो हम लोग इसी फल को हमारे ट्रैक्टर में उठाएंगे और हमारा ट्रैक्टर लेके जाएंगे उस जीव जंतु के पास और उसको देंगे इस फल को। तो चलो बच्चों, हम लोग एक एक करके ये सारे फल को हमारे ट्रैक्टर के डाले में उठा लेते हैं। देखो एक उठ गया, चलो हम केला का उठा लेते हैं। केला, चलो आ जाओ ट्रैक्टर के डाले के ऊपर। केला भी उठ गया, चलो हम एक एक करके उठा लेते हैं। बाप रे बाप, बहुत सारा फल मिल गया हम लोगों को, बहुत सारा। देखो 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 कैसे मिल गया, ये कौन फेंक के गया, बहुत सारा। बाप रे बाप, ये कौन सा फल है? पता नहीं हमें ये कौन सा फल है। ये फल तो हमें पता है, ये तो मकई है, मकई जो हम खाते हैं, भुट्टा बोलते हैं जिसको। चलो इसको भी उठा लेते हैं। और एक है बैंगन है, और क्या है ये देखो, ये देखो मौसम्बी। अरे बाप रे बाप, मौसम्बी है, मौसम्बी को उठा लेते हैं। चलो इसको भी उठा लेते हैं। और इस साइड में क्या है? बैंगन। बैंगन तो हम सभी लोग खाते हैं, इसको भी देंगे। चलो इसको भी उठा लेते हैं। बहुत ही बढ़िया, वेरी नाइस। चलो अब ट्रैक्टर स्टार्ट करके ट्रैक्टर लेके चलते हैं उस जीव जंगली के पास। चलो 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 चलो, जीव जंतु बहुत सारा है उधर, शेर है, ऊँट है और बहुत कुछ है। चलो उसके पास लेके चलते हैं ट्रैक्टर। चलो चलो चलो। अरे बाप रे बाप, ये क्या? अरे खाने के लिए क्या? देखो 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 देखो, खाने के लिए कैसा खड़ा हुआ है। देखो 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 बच्चों, हम लोग आगे है ट्रैक्टर लेके। चलो चलो सबको दे देते हैं एक एक करके फल। देखो देखो कैसा है। अरे सबको फल दे देंगे एक एक करके। चलो चलो चलो, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, सबको देते हैं, आ जाओ। पहले बैंगन वाला फल देते हैं। किसको देंगे किसको देंगे? पहले बैंगन किसको देंगे? दे शेर को देते हैं, शेर को। चलो शेर। अरे नहीं चाहिए क्या? अरे बाप रे बाप, नहीं चाहिए बोल रहा है तो चलो बच्चों, और कुछ फल देके इसको इसको देते हैं। इसको इसको ये लेता है कि देखता है। चलो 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 चलो, इसको दे देते हैं। अरे अरे अरे, ले लो ले लो ले लो। अरे ले लिया भाई, बहुत ही बढ़िया। देखो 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 कैसे ले लिया। तो चलो हम केला, केला किसको देंगे? केला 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 गरु को देते हैं। गरु को, गरु गरु गरु, इसका नाम है गरु। गरु को देंगे। केला नहीं चाहिए? अच्छा बैंगन देंगे, बैंगन बैंगन। चलो बैंगन ले लो, तुम तो बैंगन चाहिए तुमको। ले लो ले लो ले लो ले लो ले लो, जल्दी से ले लो। हाँ ले लिया। चलो चलो, बहुत ही बढ़िया, वेरी नाइस। चलो चलो चलो, इसको एक आंसर वाले, हमें तो नहीं पता इसको। इसको अरे नहीं चाहिए क्या? अच्छा अच्छा, इसको भी नहीं चाहिए। चलो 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 चलो, ए वाला देते हैं। चलो ये कौन सा है? मौसम्बी। अरे मौसम्बी ले लो ले लो ले लो, मौसम्बी ले लो। हाँ ले लिया ले लिया, बहुत ही बढ़िया। चलो चलो, ये देखो स्ट्रॉबेरी। ये किसको चाहिए? चाहिए किसको चाहिए? किसको किसको? चलो चलो तुम ले लो, तुमको चाहिए? हाँ चाहिए? अच्छा तुमको नहीं देंगे, इसको देंगे। चलो चलो चलो, हम इसको देंगे। चलो ले लो, तुम मौसम्बी ले लो, वेरी नाइस। देखो देखो, ये मौसम्बी ले लिया। चलो और क्या क्या फल है? चलो इधर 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 देखो देखो। अरे केला है, एक और केला। चलो चलो केला के देते हैं। चलो शेर को केला देते हैं। शेर अरे केला नहीं चाहिए? क्या चाहिए? भुट्टा। भुट्टा ले लो तुम, भुट्टा भुट्टा, बहुत ही बढ़िया। भुट्टा ले लो। चलो भुट्टा ले लिया, भुट्टा इसको दे देंगे। चलो भुट्टा दे दिया, बहुत ही बढ़िया, वेरी नाइस। अरे बाप रे बाप, बहुत ही बढ़िया, सब फल खत्म हो गया। 2 फल है, एक इसको चाहिए। किसको किसको? केला किसको चाहिए? हाँ क्या तुमको चाहिए केला? चलो ले लो, फिर दो फल हो गए इसके पास। तो ये देखो ये टूट गया। ये किसको चाहिए? किसको चाहिए? जल्दी बोलो, जल्दी जल्दी जल्दी। किसी को नहीं चाहिए? चलो चलो, वेरी नाइस। चलो हम ट्रैक्टर इसको लेके चलते हैं। चलो चलो, हम रख देते हैं और इसको लेके चलते हैं। देखो देखो बच्चों, सारे जीव जानवर कैसा खुश दिख रहा है। देखो देखो, सबको फल मिल गया, बहुत ही बढ़िया, वेरी नाइस। सबको मिल गया एक एक करके फल, जीव जानवर, बहुत ही बढ़िया। चलो हम ट्रैक्टर लेके भाग जाते हैं इधर से।
अरे बाप रे बाप, सबको फल मिल गया, बहुत ही बढ़िया। देखो देखो देखो, अरे तुमको क्या मिला? भुट्टा मिला। अरे तुमको क्या मिला? स्ट्रॉबेरी। अरे तुमको तुमको मौसम्बी, तुमको बैंगन। अरे बाप रे बाप, तुम तो बहुत ही चालाक हो, तुमको दो दो फल मिल गया, बहुत ही बढ़िया, वेरी नाइस। चलो चलो चलो।